हे गाइस, गुड आफ्टरनून एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो अभी बज रहे हैं दिन के 1:45 और मैं बना रही हूँ खाना। सो अभी जैसे सो रखा है तो मैंने कहा मैं खाना बना देती तब तक, बट आवाज़ सी आ रही है, मुझे लग रहा है बोल मेरी तो दोबारा गुड मॉर्निंग हो गई है नो बच्चों। तो इसलिए वैसे तो अब ये बिस्तर से उतर जाता है, बट इसकी एक अच्छी आदत है कि मतलब जैसे उठ भी जाएगा ना, जैसे नींद खुल जाएगी इसकी तो आवाज़ लगा देता है। मतलब आगे नहीं आता, किनारे पे आ भी जाएगा तो मतलब उतरने की कोशिश नहीं करता। जबकि अब ये उतरने लग गया बिस्तर से अपने आप ही, बट दूसरों के घर जाएगा जैसे कभी नाना नानी के यहाँ कहीं पे भी, तो फिर इसको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि हमारे उससे तो उतर जाता है पर दूसरों को समझ नहीं आता ना। उठ गया वो, मालिश मुलिश करके हमने इसको मस्त तभी मालिश करके सो गया था, है ना नोडू। हंस दिया कर जरा। हंसता नहीं है, बिल्कुल हंसता नहीं है। अबे आराम से धूप से हो जाओ, दिखाएगा थोड़ी हो। तभी मेरी चिपकेगा, मैं खाना बना रही हूँ। अरे तो अरे मेरे तेल जल गया, दादी पकड़ो इसको, तेल जल गया वहाँ, लो इसे पकड़ो ना। एक तो ये आएगा भी नहीं तो ना, ऐसा हो जाता है ये जब उठता है ना। जा जा। सो दादी परसों पहुंच गई थी यहाँ पे क्योंकि दादी को शादी, अपनी बहन है उनके लड़के की शादी में जाना था यहीं देहरादून में ना। सो दादी परसों पहुंच गई थी, बट अनफॉर्चुनेटली वो शादी ना कल पता चला कि वो कैंसिल हो गई क्योंकि उनके मतलब घर में, अपने ही घर में मतलब किसी की डेथ हो गई, तो फिर वो शादी कैंसिल हो गई। पहले तो मतलब दादी ने शादी के बाद ही जाना था, बट पापा लोग के घर थे तो वहाँ था गांव में कुछ अर्जेंट काम, तो फिर दादी को फिर उस टाइम जाना पड़ा। दादी ने कहा चलो मैं शादी में देखती हूँ आप आती नहीं आ पाती, बट सब कुछ ठीक हो गया तो फिर दादी आ गई थी शादी में, बट कल को ऐसा सीन हो गया तो वही है। अब तो अब दादी जाएगी बुआ के घर का, अभी वो चल रहा है PVC पैनल, आपने देखा ही होगा, तो वो काम हो जाएगा फिर बुआ पार्टी वार्टी देगी एकदम, फिर उसके बाद दादी फिर घर चली जाएगी क्योंकि वहाँ भी दादी को फिर से काम है। कुछ ऐसा सीन चल रहा है आजकल, तो फिर उसी पे है सब ना, क्या करें, होता है। एक साल कहते हैं कि एक साल बहुत बुरा होता है सबका, तो वैसे वाला सीन चल रहा है। पिछला क्या, ये साल जो है हमारा सबका ऐसा ही गया है, बहुत ही बेकार बोलते हैं ना जिसको, वो वैसा सीन। तो खैर चलो, अब ये साल भी जाने वाला है, भगवान से प्रे करती हूँ नेक्स्ट साल ऐसा ना जाए, बिल्कुल भी अच्छा से जाए सबका। तो फिलहाल अभी मैं खाना बनाती हूँ जब तक ये खेल रहा है ना, फिर मिलते हैं। ओके गधे क्या मांग रहा, क्या क्या पापा ये अपने पापा को पापूम बोलता है, पापूम है ना नाडू, क्या बोलते हो आप पापा को? पापूम। लो इसमें डालो, इधर से डाल भी गधे इधर। ये मंगाया हमने उस दिन बर्थडे के लिए था और हम ये सब घर ही भूल गए क्या? ये वाला बर्थडे के टाइम फिर हमें मार्केट जाके दूसरा गिफ्ट लेना पड़ा। स्टाइल बनाओ, हेयर स्टाइल। अरे वाह, अरे वाह जय भाई। नड़ो आइस बता दो, अपनी आइस कहाँ है? आइस अब भूल गया, बता 3-4 दिन से सब बता रहा था आप, अब सब खोपड़े में बता रहा आपने। सब दिमाग में अब मैं पहले सब बता दे रहा था, भूल गया। अब सॉरी भी बोल देता था पहले भाई, अब तो नॉट सॉरी बोले, सॉरी बस सब वही सब भूल गया वो 2-4 दिन से। देखा क्यों नहीं तुमने उसको? वही तो मुझे पता ही नहीं था उससे पहले कि वो उठता भी है ऊपर, और उसने चट निकाला, मैंने कहा है इसने ऊपर कैसे उठाया, तो वहां से खा गया वो पत्थर, मतलब पत्थर उठा लेता उसने खाने के लिए।
लोकी वो कचरा खाने ला ढूंढता है चीजें खाने के लिए। अबे यार क्या तो बहुत सारे चूहे होंगे, फिर लड़ाई झगड़ा चल रहा था। मैं क्या करूं? क्या हुआ? भाई कितनी तेज आवाज निकाली इन्होंने उसके अंदर है। लैपटॉप में कैमरे इसी के अंदर है फिर तो। इतनी तेज आवाज आई उस टाइम, रिकॉर्ड नहीं कर पाई यार मैं। भाई गजब की बात है नॉट। चलो भाई हो गया, मैं तो सो रहा हूँ। आज की पढ़ाई होगी, मैं सो रहा हूँ। है बहुत है फिर तो, इसका मतलब नितिन एक नहीं है वो। तो क्या करना है हमें? यार सीरियसली हम दोनों इतने फट्टू है वहां देखो। पता नहीं हाँ यहाँ से आ रहा हूँ। कहाँ से। इस जगह तो है नीचे। हाथ कैसे डाल के बता इसको तो फट्टू के। फोटो क्या तू कौन नहीं करेगा? तो मैं तो चलो लड़की हूँ ना। फंसा नहीं क्या इसके अंदर साला, चूहेगा नहीं अंदर। हाँ मुंह पे लगा दो उसके। कहाँ से? मैं नहीं आई ऊपर। तो भरोसा है। क्या हुआ वहाँ छुआ था? टूट रहा था कि हाँ। है? नहीं नहीं उसमें मच्छर भाई वो टूट रहा है वो। ए तू वो भी निकल से। ये है ना, ये तो इधर आ रहा है ये देखिए यहाँ से आ रहा है तो यहाँ से। मेन चीज ये है कि ये दवाई लाओ, मैं तो बोल रही दवाई लाने की वो नहीं है यार। उनको फोन कर रही हूँ मैं, वो ये चिमनी बैठाएंगे और यहाँ पे उन्होंने जाली लगवानी है। हूँ। यहाँ से आ रहा वो यहाँ से। हाँ हाँ वो पूरी जाली लगवानी है वहाँ पे। हाँ बाहर से आ रहा, हाँ। उसके अंदर से आ रहा, तब नीचे आ रहा। बाहर ऐसे मतलब यहाँ आने की जगह तो है उसके लिए। यहाँ से ना यहाँ डाल को आ गया। वहाँ मैं डालूंगा। मैंने तो डाल दिया। दादी की हिम्मत, मेरे को तो बहुत डर लगती है। डर ही तो लग रही है, तभी तो हम छोड़े नहीं वहाँ पे। नहीं इतना मेरे को देख कोने में खड़े हो रखे। इतनी तेज आवाज क्यों है मेरा भाई, आज तो ग्रुप में लड़ाई हुई मुझे लग रहा है। डरपोक खतरों के खिलाड़ी। नहीं नहीं पहले से नहीं निकल। पहले धीरे धीरे करके खट खट खट। झूठ झूठ। ना इतनी तेज आवाज नहीं कर रहे थे लेकिन पहले तो कब से कर रहे हो शाम से। जैसी आवाज नितिन बोरिया बिस्तर लेके अंदर अपना लैपटॉप। नहीं मैं खड़ा हो गया, मैं देख नहीं रहा ना कि क्या हुआ। आज बस बस रहने दे नितिन बस। इतना मेरे को ना थोड़ा वैसा लगता है। अच्छा कैसा आज दिख गया तो मैं मारूंगा थोड़ी ना, हमें से मार भी नहीं जाता। मार नहीं सकते, मैं तो भाग जाऊं उल्टे पाऊं। मारने की तो रही दूर की बात, मार दे तो वो भी नहीं है, पर ये है कि पकड़ा जाए बाहर छोड़ के तो आ जाओ। ऐसे में चूहे वगैरह रहते हैं, कॉकरोच वगैरह ना, अच्छा लगता है मारना है, जीव हत्या की। ओ ऐसी बात नहीं है कि मैं डरता हूँ। डरता तो है ही तो नितिन, नहीं कि अगर तेरे पाँव के आगे नितिन तो हार्ट अटैक आ जाए। यार तो बचपन में ऐसा करता था। बचपन की बात अलग है नितिन। बाय गुड नाइट। बंद कर दे भाई लाइट, अब लड़ने दे उनको, अब जो भी होगा। ये भाई ये जो सांप तूने बना रखा है ना, इसको सामने ले जा, चल इसको। इतना लंबा खींच रखा है ये। मैंने कहा तेरे जी जाएंगे, उन्होंने देखना नहीं है सुबह। ये तो वो देखो मेरी अंधेरे वो अंधेरे में आते हैं, अंधेरे में ही। बंद कर दूँ लाइट यहाँ, बंद कर दूँ लाइट, बंद कर दूँ क्या? हाँ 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 मैंने बंद कर दिया मैंने। अभी रुक जाओ पहले, तुम लाइट बंद करो, मैं जा रही हूँ। नितिन लाइट बंद कर दे, मैं जा रही हूँ। नाती लाइट बंद कर दे, आई एम गोइंग। लाइट बंद कर दे।